अरे साला, तुम दोनों ने देखा उसके पास दारू रखी हुई है। हाँ राजू सही कह रहा, चल पीते हैं। वो कहाँ देगा पीने के लिए। चमन तू चुप हो जा। अरे भाई इसे कहाँ से लाए, देखने में ताजा लग रहा है, थोड़ा मैं भी खा लेता हूँ। हट भिखारी, तू कहाँ से आता है। अरे टकले, तू मुझे नहीं जानता, मैं इस एरिया का बहुत बड़ा आदमी हूँ, मेरा नाम राजू है।